दोस्तों आ गया अपना स्प्लेंडर की सर्विस कराने। मोबिल निकल लग रहा भाई 15,913। वो एयर फिल्टर है भाई अपने मोटरसाइकिल को। वो देखो दोस्तों अपने मोटरसाइकिल में तो तेल निकल है। आगे है भाई लकीज हो रही है। हाँ भाई विजेंद्र भाई एक काम लग रही है, चैन की कड़ी काटने लग रही है। लगवा दे ले भाई पहला तो हाथ इंचा करो। अब देखो दे भाई मोटरसाइकिल ले लग गया विजेंद्र ट्राई ले गया तो कोई दिक्कत आ गई है भाई। हेलो राम राम मेरे सारे भैया और सब कैसे हो। मैं आशा करता हूँ सब अच्छे ही होंगे। भाई अपने आए थे स्प्लेंडर की सर्विस कराने के लिए। आपको दिखाते हैं सर्विस कैसी होती है, या घर पे कर सकते हैं या नहीं सर्विस। दोस्तों आ गया अपना स्प्लेंडर की सर्विस कराने। चलो लग रही है सर्विस करने खातर। ओ काट दे मन तन के को तेल काट दे मैनू बेरो तो पटा की तो तेल लिकड़ा है। खायो की तो गए तेल अपने मोटरसाइकिल। विजेंद्र मिस्त्री के ना है भाई। विजेंद्र क्या रुपया लग रहा है सर्विस करेगा? 400 दे 500 दे के इसी के क्या क्या की सर्विस हो भाई इसी सारी हो भाई। बता तो दे। कस्टमर की मोली 550 है, गलत की 400 है। सकला पहला भाई वो नीचे और नट खोलना पड़ा है सर्विस करने खातर। 17 लगा भाई 17 वो नट खोल लियो। नट खोल के वो मोबिल निकाल दियो पहला सारो। हाँ दिखावा दोस्तों मोबिल निकल लग रहा भाई। एक भाई का उतर मोटरसाइकिल धुआं मारा पर चेक करांगा धुआं मारा है को नहीं अपने मोटरसाइकिल मोबिल खाई हुआ है को नहीं। वो पता चल गया वो कहेगा अपने मोटरसाइकिल धुआं मारा है को नहीं। अब दिखावा दोस्तों मोबिल कितने निकले हैं। एक साइड टप खोलने लग रही है भाई अपनों। फिल्टर साफ करो भाई वो साइड टप खोलने खातर भाई नट खोलना पड़ेगा। ध्यान रखिए 15,913 किलोमीटर में एक भाई का वो तेरा मोटरसाइकिल धुआं मारा है। अपना मोटरसाइकिल लुक ही चेक कर सको दोस्तों। लुक अपना स्प्लेंडर को अब दिखाओ दोस्तों दाने साइड फिल्टर एयर फिल्टर है भाई। वो दाना कौन भाई की नहीं लाग रही है चाबी बना लेके बोल दो कम मैं तन मेरे को नहीं एयर फिल्टर कौन सा हुआ है। वो एयर फिल्टर है भाई अपने मोटरसाइकिल को और साफ कराऊंगा। निकाल के दिखा क्यों को निकला वो पिछली बार को नहीं लाइट हो अपनों चौक हो रहा को नहीं बिल्कुल सही है। वो हमारे तो हिसाब हो जाओ भाई हो। हाँ स्प्लेंडर की सर्विस कितनी हुआ दोस्तों पूरी जानकारी ध्यान देने लाग रही भाई। ले भाई वो डब्बो आपनो वो एयर फिल्टर के बाहर डब्बो लगेड़ो नहीं वो एन पेट्रोल में अच्छी तरीके साफ करने लग रही है विजेंद्र भाई। एन विजेंद्र साफ करना रेता कौन सा अंदर रेता गेडी है उतर जाएगी भाई। हाँ एम रेता गेडी है उतर जाएगी। अब आपने भाई खोलने लग रही है चैन सेटर हूँ चैन कवर खोल रहा को। अरे चैन कवर हुआ क्या हुआ विजेंद्र एन के है चैन गिरा रही है टप्पो दोस्तों और खोल रहा है दोस्त आपनों पूरा मट्टी गेडी है वहीं सफाई करेगा दोस्त है बिल्कुल अच्छी तरह। आप सर्विस कराइए भाई 3,000 किलोमीटर चलने बाद में। विजेंद्र भाई तेल खा रखा है मोटरसाइकिल देख तो सही। वो देखो दोस्तों आपने मोटरसाइकिल में तो तेल निकल है वो डब्बे में चेक करा भर के वो खाली डब्बा है दोस्तों। एम देखा खा लगी कि तो मोबिल निकली आपने 250 ग्राम मोबिल खा रखे हो भाई आपने मोटरसाइकिल। 200 ग्राम का मैं बढ़ गया। वो देखो भाई इतो ही मोबिल है जितने तो यहाँ काली लकीर दिखे नहीं 750 ml 850 950 200 ग्राम इंजन की कोई दिक्कत को नहीं है। ज़्यादा चलना बढ़ गया मोबिल ज़्यादा चलना भाई मोबिल बढ़ गया है। विजेंद्र कहने लग रहे हो भाई आपनों। अब विजेंद्र की दुकान है दोस्तों दुकान दिखा दिया था ने। कैस्ट्रोल बढ़िया हुआ है या गलत है दोनों आपकी चीज़ें बढ़िया भाई। ओरिजिनल होना चाहिए मोबिल। ओरिजिनल है तेरे कने वो पूरी गारंटी है। गारंटी है ओ भाई गलत ही कराऊंगा फिर आपका गलत बढ़िया हुआ है बेंडा मोबिल। विजेंद्र एक बारी मोबिल गला की तो है 900 ml 1 लीटर की केक रहनी लीटर कितना बाइक में बजाज बाइक में डला वो एम 900 ग्राम 900 मैं 1 लीटर गलाऊंगा पूरा लीटर डाल दिया अगर फायदा हो जाए नुकसान हुआ है। फिल्टर में वापसी मार दिया तो अच्छी तरह खींच दी नट आपने। वो देखो भाई साइड वो टप्पो साफ करने लग रहे हो विजेंद्र भाई। घर पर ही कर कहानी विजेंद्र की सर्विस तो करना कर लियो नट ना फ्री होना चाहिए यार। हाँ सही चाबी पाना होना चाहिए। घर पर ही कर सका भाई आप आएंगे सर्विस सही आपने चाबी पाना हो तो घर पर ट्राई कर सका आप कोई दिक्कत को नहीं। अब अगली बार आप घर पर ही सर्विस कराऊंगा ट्राई तो करा ले। वो चैन कोर खोला के दोस्तों पीछे वो देखिए दोस्तों मितो रे तो लिख दो भैया
चैन कोर में लिगड़ी तो रेतो वो दूसरा और है दोस्तों, हम देखो रेतो की तो निकला है। दोनों साफ कर दिया भाई। एयर फिल्टर वापिस घालने लग रही हो भाई विजेंद्र भाई। ले भाई एयर फिल्टर तो घाल दियो वापिस। भाई आप वीडियो पूरी देख के आप घर पर ही सर्विस कर सका, कोई बड़ी कहानी को नहीं मोटरसाइकिल की सर्विस करने की। वो चैन टापो भाई इन साफ करना लग रही हो अच्छी तरीके। एयर फिल्टर का नट है भाई, पेचकस न्यू रड़े दांग रहे, कोई दिक्कत नहीं है। पेचकस होना चाहिए 17 नंबर को पान होना चाहिए अपने कन। 14 भी लगा है स्प्लेंडर में, 14 भी लगा, 17 भी दोनों लगा। नीचे आ रहा नेट में एक 12 भी लगा भाई। नीचा नेट में अलग अलग सिस्टम हुआ है, अलग अलग पाना लगे हैं दोस्तों। एक में 14 लगा, एक में 12 लगा, अपने मोटरसाइकिल में 17 लगा पानो। यहीं सफाई करनी जरूरी है दोस्तों, जल्दी सर्विस करवानी। कोई लंबो चल रहा वो है चैन सेट लंबो चला भाई। अरे यार एक मिस्त्री करके गोंदे आपने विजेंद्र भाई करके दे कि वो जानकार आवनो, और वो तो सगलांगी करके दे ले। ऐ तरी सफाई करके अच्छी तरह सर्विस करे भाई। तो सब पेट्रोल मारन लग रहे हो भाई। है क्या चीज किया गैर सिलेक्टर बराबर है, गैर सिलेक्टर को गैर लागन बराबर है। ये जरूरत है मोबाइल आया या तो नए डाल दे, हाँ या फिर या टूब लगा दे, तो नहीं डालते आपने। एक ही बात है। ओ भाई राबड़ियों कान से पे तरिया तो ए टूब टाप लगा के अपनों काम काट बोग रहा है। फिलहाल नहीं हो पड़े बता भाई। वो मोबाइल भैया ना भूले गलत वो मोबाइल गलायो भाई आप सर्विस करती वक्त। ए भाई पाइप का माध्यम तेल गालने लग रहे हैं अपने। कितो गाल लियो है 900 ग्राम ही गाल लियो भाई आपने स्प्लेंडर में मोबाइल। थे बताइए 900 ग्राम सही हुआ है कोनी कि 1 लीटर लाना चाहिए 900 ग्राम है भाई। आपने 900 ग्राम ही गाल लिया है। पहला तो भाई अंदर सफाई करी अच्छी तरह, अब चैन सेट की बाहर सफाई करना आ रही है, कपड़ों ले लग रहे भाई। सर्विस बहुत बढ़िया करना आ रही है विजेंद्र भाई आपने मोटरसाइकिल। और चला के और देखा परफॉर्मेंस क्यों कर रहा है अपने मोटरसाइकिल, सर्विस क्यों कर हुई है क्यों कर को नहीं हुई। चैन टाइट करने का 3 नट खोल लिया दोस्तों। हाँ भाई विजेंद्र भाई ये काम लग रही है, चैन की कड़ी काटने लग रही है। कड़ी थान दिखाओ दोस्तों कितनी कटा चैन की। ओ भाई विजेंद्र के ने एक जुगाड़ है पता को नहीं है क्या चीज है। मध्य मुकड़ी काटो विजेंद्र भाई ना भाई। हम सिस्टम होता है सिस्टम आ गया है मध्य मुकड़ी कट जाए। पहले एक सिस्टम होता है बाट पर रखता है फिर ऊपर चोट मारता आई करता विजेंद्र भाई। आई करता नई नई टेक्नोलॉजी आने लग रही है। ये पुल्लर है, पुल्लर का है ना, पुल्लर है भाई। पुल्लर के माध्यम काटी है चैन की कड़ी। ऐ खराब को नहीं हो भाई। दोबारा तड़ान लग गया सही है भाई। कड़ी की चैन की कड़ी ले भाई 1 मिनट में चैन की कड़ी काट दी। कड़ी काट दी आपने। एंग में एक दिक्कत हो रही है अपने मोटरसाइकिल में वो नट है नहीं, वो अंदर की तरफ पड़ने लग गयो पड़ गयो। देखो वो कई दिन हम ध्यान नहीं करा तो डंडो ही कट गया यार। है करके भाई ने विजेंद्र ने कहे थोड़ा उन्हें खींच दिया कारण सही रहो। ओ भाई विजेंद्र में जान देखो एना हाथों खींच दियो ने। एक यार सोकर और उठा के दी विजेंद्र भाई। सोकर उठाया 100 ग्राम कोई दिक्कत तो नहीं आनी तो सोकर उठा के दिया अपने मोटरसाइकिल का। सोकर और उठाऊंगा भाई अपने मोटरसाइकिल का। भाई चैन कवर को तो काम हो गया बिल्कुल अच्छी तरह। ले भाई चैन टाइट करना आ रहा है। चैन टाइट को सिस्टम दिखाना चैन टाइट क्यों करवा थोड़ी थोड़ी लूज रखी है चलाने में बढ़िया रहे। ले भाई ये साइड टप ही लगा दियो। अब का दिक्कत आ रही है दोस्तों स्प्लेंडर की रिमाम बड़ा जे रिमाम लगभग आ जाओ भाई आ जाओ भाई। ओ भाई मैंने मिला रही जति न्यू कह आजा ब्लॉग बना दिया गया। आ जाओ बता भाई क्या चीज भाई। राम राम भाई राम राम आजा। अब बता कोई चीज को ब्लॉग चाहिए तने आगे हो। विजेंद्र भाई लाग रही हो अच्छी तरह भाई। गलत वो मोबाइल गला लियो आप। अब मैं 1-2 कमी हो रहा है बात सही करावा विजेंद्र भाई करो। मीटर का मोटरसाइकिल में दिक्कत आ गई यार। मीटर बंद हो गया चलते चलते फिर मीटर को क्या करें 5 किलोमीटर कटाएगी किराए पर चलाना है मोटरसाइकिल। ना ना कोई दिक्कत को नहीं मीटर की कोई बड़ी बात ही नहीं है। तेलो क्या मॉडल है 14 मॉडल भाई। साफ देखो कि तो राख रखे 14 मॉडल मोटरसाइकिल ने
सफाई देखो मोटरसाइकिल की कड़ी रेतो लागेड़ो दिखे था इंजन के नीचे नाचे देखियो कड़ी बनी ओ अपना मोटरसाइकिल है भाई मोटरसाइकिल कंपेरिजन करो देखियो ओ आला अपना मोटरसाइकिल कड़ी देख लो ते रहता है मतलब तो सफाई बहुत रखे यार मितो भाई आपने मोटरसाइकिल की जान की तरिया रखे ले भाई विजेंद्र भाई ट्राई लेन गयो अपना मोटरसाइकिल की ले भाई आप सोकर ऊंचा चक के दिखाओ पूरा चक दे चके जाता लास्ट तक दिया ओ देखो भाई लास्ट ऊंचा तक दिया लास्ट ऊंचा चकने में खांचा सिस्टम हुआ दोस्तों एंड लास्ट खांचा पे ले दियो मतलब लास्ट सगला ऊंचा सोकर हो गया इतना ही होए लगवा दे ले भाई पहला तो हाथ ही ऊंचा करो अब देखो दे ले भाई ऊंचा लास्ट में ले दिया है पीछे लुक चेक करो अब सोकर ऊंचा के बाद में पहला नीचो नीचो लागो भाई पीछो अब ऊंचो हो गयो पीछो पूरो 15,914 में सर्विस कंप्लीट सर्विस करा दिया आपने ही अब देखो बात चेक करो मोटरसाइकिल खुलो खुलो सो गयो भाई इंजन चलो भाई सर्विस करा के जाऊंगा आप घरे मिला था ना कई वीडियो लेके आवा रात सर्विस है कोई इतनी दोरी कौन दोस्त घर ही कर सको आज सर्विस थे मोबिल लियानो है मोबिल यही है मोबिल को डब्बो ले आके घर पे ही सर्विस कर सको वीडियो देखी होगी ऐ तरीका सर्विस कर सको कोई जोर को नहीं आवा भाई मोटरसाइकिल ले लग गया विजेंद्र ट्राई ले गए तो कोई दिक्कत आ गई है मैंने क्या दिक्कत आ गई विजेंद्र भाई चैन सेट और बैरिंग में दिक्कत लगी चैन सेट के बैरिंग में दिक्कत लगी भाई आवाज आवे यार चलावा जते टायर खोल दियो अभी चलो भाई अब चैन सेट खोलने लग रहे भाई चैन सेट के बैरिंग में दिक्कत होता है देखा चैन सेट के बैरिंग में क्या दिक्कत है थोड़ी दे भाई कड़ियो भाई बैरिंग बारना अपनो गोलियां वाजा भाई अलग लगेंगी ओ भाई आप टोचन टाचन करानी है करके एम दिक्कत आ जाए मोटरसाइकिल दो के ग्रीस करना पड़ो भाई है मैंने बढ़िया भाई बढ़िया सुखी क्या हाल है ले भाई सफाई करती है बिल्कुल अच्छी तरह विजेंद्र भाई हम ग्रीस लगाने लग रहे ग्रीस लगाया विजेंद्र कामयाब हो जाओगे हो जो गोली बाजी सेट हो जाएगी रिंग मेरे एक मार दे ब्रेक पर एक लगाने से कोई दिक्कत नहीं आया ले भाई गोली गाड़ी सेट करके ग्रीस करके गोलियां दोबारा गाल दी है विजेंद्र भाई आपने अब देखा है चला के सही हुआ को नहीं सही विजेंद्र तो भाई ट्राई लिए सही है कोई दिक्कत को नहीं सही है सही हो गया अपना मोटरसाइकिल लेके चलना भाई घरे आपा